ये चार एनिमल्स देखने में जितने नॉर्मल लगते हैं असल में उतने ही क्रेजी हैं और नंबर 3 का फैक्ट सुनकर तो आपको यकीन ही नहीं आएगा। ज़ेब्रा बिल्कुल हॉर्स जैसा लगता है लेकिन इसे हॉर्स या डोंकी की तरह आसानी से पालतू नहीं किया जा सकता। ज़ेब्रा नेचुरली बहुत अलर्ट और अनप्रिडिक्टेबल होता है। राइनो का ये लंबा सींग हड्डी नहीं होता, ये केराटिन का बना होता है, वही प्रोटीन जो हमारे बालों और नाखूनों में होती है। और अगर हॉर्न डैमेज हो जाए तो ये धीरे धीरे दोबारा रीग्रो भी कर सकता है। अब आता है सबसे अजीब फैक्ट, हिप्पो का पसीना लाल रंग का नजर आ सकता है लेकिन ये खून नहीं होता। इसकी स्किन स्पेशल पिगमेंट्स बनाती है जो सनलाइट और बैक्टीरिया से प्रोटेक्शन में हेल्प करते हैं। जिराफ की जुबान लगभग 45 सेंटीमीटर तक लंबी हो सकती है, यानी तुम्हारी छोटी बहन से थोड़ी सी छोटी। ये अपनी लंबी जुबान से दरख्तों के कांटों के बीच से लीफ भी निकाल लेता है।